अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। आज हम डिस्कस करेंगे हाउ टू यूज़ मोबाइल इंटरनेट ऑन पीसी वीआई यूएसबी केबल। इसके लिए सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, स्टेप नंबर 1 में इनेबल यूएसबी थ्रेडिंग इन योर मोबाइल। तो इसके लिए क्या करना है, आपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग पे जाना है और वहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों ने यहाँ सर्च पे ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे आप लोग लिखेंगे यूएसबी थ्रेडिंग और यूएसबी थ्रेडिंग पर आप लोग नीचे वाला जो है उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप लोगों ने स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप लोगों को नज़र आ रहा है ये यूएसबी थ्रेडिंग जो है ये डिम नज़र आ रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप या पीसी जो है वो थ्रू यूएसबी केबल से कनेक्ट नहीं है। तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, यूएसबी केबल को फ़ोन और लैपटॉप के साथ कनेक्ट करना है। जब आप लोग कनेक्ट कर लेंगे तो ये ऑप्शन जो डिम नज़र आ रहा है वो विजिबल होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है आप इनमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं फ़ाइल ट्रांसफ़र सेलेक्ट कर लेता हूँ। फाइल ट्रांसफ़र सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है कि यूएसबी थ्रेडिंग ऑप्शन ऑन हो चुका है। बिल्कुल ये ऑन हो गया है। अब हमारा मोबाइल इंटरनेट जो है ना वो पीसी पे काम करना शुरू कर रहा है। अब हम चेक कर लेते हैं आया ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो मैंने अपने पेज को रिफ़्रेश कर दिया, ये देखें बिल्कुल ये काम कर रहा है जी, भी ज़बरदस्त काम कर रहा है। अब इसको चेक करने के लिए यहाँ पे जो आइकन है ये भी देख सकते हैं। अगर आप लोगों का नेटवर्क में कोई मसला आ रहा है तो आप लोगों ने क्या करना है, सर्च पे जाना है और यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, व्यू नेटवर्क कनेक्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ रहा है इथरनेट 4, इस पे आप लोगों ने क्लिक करना है और इसके बाद आप लोगों ने डायग्नोज द कनेक्शन पे क्लिक करना है। अगर इस नेट में कोई मसला होगा तो ये इस इशू को फिक्स कर लेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।